ये जी हमने एक MG आई थी हमारे पास, तो वो नॉकिंग कर रही थी, तो हमने ये देखा है इसका ये इंजेक्टर स्विच है, ये बिल्कुल लीक कर रहा है, ये पेट्रोल भी यहाँ से लीक कर रहा है। ठीक है, उसके बाद हमने इसकी जनरल ट्यूनिंग की है। ये देखिए थ्रॉटल भी इसकी गंदी थी, और ये इसका सेंसर होता है, नैब सेंसर, जो पेट्रोल को और एयर को कंट्रोल करता है। उसके बाद हमने इसकी ये प्लग साफ़ किए हैं, प्लग भी गंदे थे, तो ये गाड़ी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्ट साउंड है ट्यूनिंग के बाद।